तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह आप वॉलपेपर और रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपने प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर को ओपन के बाद सिंपली आपने यहाँ पर जेड सर्च करना है। जेड सर्च करने में सिंपली आपने इसे डाउनलोड कर लेना है। मैंने डाउनलोड किया हुआ है। ओपन करने के बाद जैसे सिंपली आपके पास इसे क्रॉस कर लेना है और लेफ्ट साइड पे इकोनॉमी पर क्लिक करना है और यहाँ पे वॉलपेपर आ जाएंगे और नीचे वीडियो वॉलपेपर, नीचे रिंगटोन और नीचे नोटिफिकेशन। तो जैसे सिंपली आपने वॉलपेपर क्लिक करना है तो आपके पास वॉलपेपर आ जाएंगे, तो आप भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।